Hello students, this is Vivek from Shivjyoti Educational Group. So today we'll start with the revision of chapter 1 and chapter 2 together. So in the meantime, you might have gone through the videos of these chapters individually. So we'll start with the revision part, okay? So it would be great if you can just go through those videos properly one by one so that in this revision, when we recall the previous concepts, so it will strengthen your knowledge and you would be able to get it thoroughly. Okay, so we'll discuss the concepts again and I'll let you know the points to remember. Okay, as you can see, for the first chapter, it is written over here. You just need to remember these, you just need to go through these. Okay, and we would be discussing some questions also related to the same. So you just need to go through the video again, okay, and then go through this revision video, okay. This is the revision of the previous content which we have covered, and in this particular video we would be doing chapter 1 and 2 together, okay. So let's begin with the revision of chapter number 1, which is physical world, okay. So in this chapter, what all points which you need to remember and the things which we would be discussing would be science, like what is science and what it deals with. It would be physics. Then we would have relation of physics to other sciences, fundamental forces in nature, and laws of conservation. Okay, so these are the points which you need to remember in this chapter. We would be discussing about the same. Okay, great. So the first point is science. Now what is science? Basically, science is, you have gone through the subject, like I think your 7th class, 7th standard, you are discussing about science. So what is it related to? So when we talk about science, so the things which comes into mind are physics, chemistry and biology. This is basically which comes into picture of a student's mind when he thinks about science. So basically science is a collection of different sort of observations, different sort of experiments, and basically I would say different sort of verifications which we do in different experiments around us. Like consider it physics, consider it chemistry, or consider it biology. It is, these are basically specific sciences which you study. Okay, in general, science is a very broad concept. Basically it is everything which is happening around us, okay, all the phenomena which we go through nearby in our surroundings are a result of science, okay. So physics is basically a part of science, okay. Physics is a branch of science. It is a type of science in which we deal with a lot of different things. Now a lot of different things means I would say that it is a fundamental science of natural phenomena, okay. Natural phenomena means physics mein kya kya aata hai, like you when we talk about physics, so things which comes into mind are mass, force and velocity, distance, displacement. Ye sare concepts physics mein, jab bhi hum agar physics ki baat karenge to hamare mind mein aate hain. So point is, it is a fundamental science of all sort of natural phenomena which happen in the universe. Universe means wahi aapke aas paas duniya mein kahin pe bhi, the fundamental science. It is a fundamental science which deals with all sort of natural phenomena happening, okay. And using these natural phenomena, we deal with a lot of other phenomena in which artificial things comes into mind, jisme hum natural cheezon se kuch experiments karte hain, kuch observations lete hain, and then we analyze that what all is happening and why is it happening, okay. Like chemistry mein dekhenge, chemistry mein what happens, chemistry mein you do reactions, you react different things, and you sometimes you find out that some natural things are occurring, okay. Using those natural things, when you react them, you get some artificial things, okay. So similarly in physics also, we observe and understand the natural phenomena of nature, basically things around us like planets, or minute terms mein baat kare to let's say electrons, atoms, in sab ka detailed version hum physics mein dekhte hain. So there are a lot of branches in physics. Like I would let you know that what happens in physics, physics mein hum kin kin branches ke bare mein baat karte hain. So
मेजरली जब हम बात करें, जब स्टार्टिंग हुई थी फिजिक्स के बारे में, जब व्हेन पीपल फाउंड आउट कि फिजिक्स में किस किस बारे में बात होती है, तो वहां पर सिर्फ तीन मेजर चीजें थी, विच वर लेट्स से फिजिक्स. सो जो मेजर ब्रांचेस थी, इट वॉज मैकेनिक्स, थर्मोडायनामिक्स, आई वुड से यू जस्ट कीप अ नोट ऑफ इट. आप पुरानी चीज़ें अगर रिवाइज करके आए हो तो ये चीज़ें आपको वही रिकॉल हो रही होंगी, और अगर नहीं तो यू कैन जस्ट मेक अ नोट ऑफ इट एज आई एम राइटिंग ऑन इट. ओके, बिकॉज दैट वुड हेल्प यू टू मेक आउट नोट्स एंड लर्न देम. ओके, नेक्स्ट वॉज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स. Okay, so these were the major three branches which were found out in the starting of physics. It was late in the centuries, जब से हम experiments सुन रहे हैं, किसी ने bulb बनाया, किसी ने plane बनाया, and that sort of things. So mechanics is basically the core physics which involves the movement of machines. Basically anything related to mechanical work is into mechanics. उसमें physics के laws कैसे लगते हैं, you know it. फोर्सेस के बारे में हम बात करते हैं, फोर्स न्यूटन्स के लॉज के बारे में हम बात करते हैं, एक बॉडी के मूवमेंट की, कि अगर बॉडी मूव कर रही है रोटेशन में कब मूव करेगी, रोटेट कब होगी, लीनियर मोशन कब करेगी, तो इस तरह के अलग अलग मोशन जो प्रोड्यूस होते हैं वो सारे के सारे आते हैं मैकेनिक्स में. मैकेनिक्स इज अबाउट कि आप कितना फोर्स लगा रहे हो, आपको कितना रिएक्शन मिल रहा है, आपका मोमेंटम कितना है, आपका लेट्स से मतलब आप कितना वर्क कर रहे हो, आप किस पावर से वर्क कर रहे हो, व्हाट इज योर द पावर ऑफ द मशीन, ये सारी चीज़ें मैकेनिक्स में आती हैं. देन अब मशीन काम करेगी तो उसमें बेसिकली हीट भी प्रोड्यूस होगी, उसको वी व्हाट वी नीड टू कीप अ फोकस ऑन इज के इट शुड बी वर्किंग कंटिन्यूसली, वी नीड आउटपुट फ्रॉम इट, सो वी वुड ऑब्वियसली रिक्वायर दैट इट वर्क्स कंटिन्यूसली. सो टू make a machine to work continuously and give performance, we also need to provide it lubricant, we also need to understand ki wo heat bhi degi, so how to control that heat, us pe pressure agar lag raha hoga, wo kisi pressure condition mein kaam kar rahi hai, like in the sense jo pani ke niche ya kuch machines hoti hain jo bahut excessive work kar jati hain to un pe pressure develop ho jata hai, to ye sari jo cheeze hain pressure, heat, टेम्परेचर, ये सब हम डिस्कस करते हैं थर्मोडायनामिक्स में. ओके, इट इज अबाउट थर्मोडायनामिक्स मीन्स हीट की वजह से होने वाली जो भी एक्टिविटीज हैं फिजिक्स की वो थर्मोडायनामिक्स में आती हैं. देन कम्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स अभी हम और डिस्कस करेंगे डिटेल में. इसके बाद यहां तक ही नहीं रुकी फिजिक्स, इसके बाद अभी रिसेंटली कुछ साल पहले एक और ब्रांच फाइंड आउट हुई फिजिक्स की, विच वॉज टर्म्ड एज मॉडर्न फिजिक्स. इट वॉज टर्म्ड एज मॉडर्न फिजिक्स. नाउ व्हाट इज मॉडर्न फिजिक्स? मॉडर्न फिजिक्स इन्वॉल्व्स एवरीथिंग रिलेटेड टू माइक्रोस्कोपिक एंड मैक्रोस्कोपिक एलिमेंट्स, मतलब न्यूक्लियर चीजें जो होती हैं, न्यूक्लियर फोर्सेस, न्यूक्लियर एक्सप्लोजन्स, या न्यूक्लियर फोर्स से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें आएंगी, एटॉमिक लेवल से लेके सब एटॉमिक लेवल तक, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के रिएक्शंस एंड इस तरह के रिएक्शन से हम कैसे न्यूक्लियर एनर्जी बनाते हैं, रेडियो एक्टिव मटेरियल एंड एटॉमिक फिजिक्स, बेसिकली न्यूक्लियर फिजिक्स एंड बेसिकली नेचर ऑफ, जब हमने लाइट को पहचाना कि लाइट का भी अलग अलग बिहेवियर होता है, इट ऑल्सो बिहेव्स एज पैकेट्स. लाइट जो है वो पैकेट्स में आती है वैसे तो, सो उन्हें हम फोटोन कहते हैं, और जब ये रेस के उसमें आती है तो ये ड्यूअल नेचर होता है लाइट का. सो ये जो ड्यूअल नेचर है, दिस इज इन्वॉल्व्ड इन मॉडर्न फिजिक्स. सो इट डील्स विद एटॉमिक पार्ट ऑफ फिजिक्स, जिसमें हम एटम्स के बीच के रिएक्शंस की बात करते हैं एटॉमिक लेवल पे, और न्यूक्लियर चीजें जब पिक्चर में आती है, न्यूक्लियर में लाइक न्यूक्लियर रिएक्शंस के बारे में अगर हम बात करें तो इट इन्वॉल्व्स डिफरेंट टाइप ऑफ डीकेस. रेडियो एक्टिव एलिमेंट जैसे जब होता है, वेन एवर इफ यू हैव रेडियो एक्टिव एलिमेंट, सो द रिएक्शंस विच वी अंडरगो इन न्यूक्लियर पावर प्लांट्स आर रिलेटेड टू दिस न्यूक्लियर एलिमेंट्स, दीज आर लाइक रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स, तो इनका डिके होता है. डिके को हम कुछ डिकेज आते हैं पिक्चर में, जैसे अल्फा डिके,
ये आता है बीटा डिके, इन सब के बारे में डिटेल आप 12th में पढ़ोगे. सो पॉइंट इज कि ये सब पता होना चाहिए कि दिस इज अबाउट फिजिक्स. फिजिक्स इतनी वास्ट है. मॉडर्न फिजिक्स इन्वॉल्व्स एटॉमिक एंड न्यूक्लियर एंड ड्यूअल नेचर. ड्यूअल नेचर ऑफ लाइट. अभी हम लाइट के बारे में ही बात करते हैं. इसमें बेसिकली रेडिएशन के बारे में भी बात होती है. ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर एंड रेडिएशन करके एक चैप्टर आएगा आपके 12th में. सो इट डील्स विद द ड्यूअल नेचर. लाइट का जैसे ड्यूअल नेचर है वो पैकेट्स के फॉर्म में भी है और रेज के फॉर्म में भी है. सो इट इज अ ड्यूअल नेचर. ओके, सो वो कैसे अफेक्ट करता है चीजों को, उसके बारे में क्या क्या कैलकुलेशन होती हैं, वो सब आप डिटेल में 12th में पढ़ोगे. बट फॉर राइट नाउ जस्ट अंडरस्टैंड कि ये सारा टाइप्स हैं फिजिक्स के, ये सारी ब्रांचेज हैं फिजिक्स की विच यू शुड नो. सो दिस इज फिजिक्स. ओके, दिस इज द बाइफकेशन, दिस इज द आई वुड से क्लासिफिकेशन ऑफ फिजिक्स. दिस इज ऑल विच कंस्टिट्यूट्स फिजिक्स. ओके, ग्रेट. तो दिस वॉज द सेकेंड पॉइंट. साइंस हमें समझ में आ गया. वी डिस्कस अबाउट फिजिक्स. नाउ रिलेशन ऑफ फिजिक्स टू अदर साइंसेज. ओके, सो relation of physics to other sciences. Now understand, now when we talk about science, so what happens, relation of physics, physics har cheez mein kaam aati hai. Let it be mathematics, let it be chemistry, let it be astronomy, or let it be meteorology. Ye jitne bhi tarah ki sciences hain, har science mein mostly aapko physics dekhne milegi. Jaise maths mein aap concepts padhoge, डिफरेंसिएशन, इंटीग्रेशन, ये सारे के सारे फिजिक्स में से हैं. आई वुड राइट इट फॉर यू. फिजिक्स में रिलेशन ऑफ फिजिक्स विद अदर साइंसेज, सबसे पहली चीज मैथमेटिक्स. रिलेशन ऑफ फिजिक्स विद मैथमेटिक्स. मैथमेटिक्स से क्या रिलेशन है फिजिक्स का? सिंपल सा लॉजिक है. इट इज लाइक मैथमेटिक्स में जो डिफरेंसिएशन, इंटीग्रेशन, ट्रिग्नोमेट्री, ये जो चीजें हम यूज करते हैं, यही सारी चीजें हम फिजिक्स में भी यूज कर रहे हैं. ठीक है, फिजिक्स का एक बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट है. लाइक कौन से डायग्राम में कितना एंगल कैसे अफेक्ट करेगा. सो दोज आर कॉन्सेप्ट्स ऑफ फिजिक्स बेसिकली. सो मैथमेटिक्स में भी यूज ऑफ इंटीग्रेशन एंड डिफरेंशिएशन इज देयर. ओके, सो इट इज रिलेटेड, मतलब दोनों का आपस में यूज है. ओके, नेक्स्ट थिंग इज केमिस्ट्री. केमिस्ट्री में जब हम रिएक्शंस करते हैं तो what happens is the alignment of particular objects, जो हम बात करते हैं physical changes के बारे में, जब हम बात करते हैं अगर हम reaction कर रहे हैं और अगर किसी object में किसी reaction के बाद कोई physical change आ गया, so that is basically phenomena related to physics. So chemistry and physics, they are also like this is the relation between physics and chemistry. उसके बाद I would say chemistry के बाद the next thing which comes into picture is astronomy. Astronomy is basically a very large branch of science. Okay, so इसमें भी physics का role है. Physics का role कैसे है? जैसे planets जब move करते हैं, when planets move around, so what happens is वही ये सब effect produce करता है. तो उसके movement से how we judge कैसे movement होगा, कितना movement होगा, and उसके according जो science लगेगा उसमें, उसमें physics का part आता है picture में. Okay, so that is astronomy. Then comes meteorology. It is a science which deals with meteors. Okay, meteors, you know what happens is meteors में जब चीजें meteors basically होते हैं objects जो outer space से बहुत तेज speed में चल रहे होते हैं और उसमें heat produce हो रही होती है. So that also uses physics. कैसे? कितनी वेलोसिटी से वो आ रहा है, कितनी वेलोसिटी से, कितने मोमेंटम से वो अर्थ को हिट करेगा, या क्या चीजें होंगी, व्हाट वुड बी द इफेक्ट्स, व्हाट वुड बी द आफ्टर इफेक्ट्स ऑफ अ कोलिजन. सो दैट इज ऑल फिजिक्स इन दैट. ओके, सो व्हाटएवर बी द साइंस, फिजिक्स इज देयर. एक साइंस आता है बायोलॉजी. इन दैट ऑल्सो वी कैन फाइंड फिजिक्स. सो बेसिकली बायोलॉजी में जितने भी एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, जितनी भी चीजें हमें डाइसेक्शन होता है, या जिस भी प्लांट्स के बारे में बात होती है, तो देयर ऑल्सो फिजिक्स कम्स इनटू पिक्चर. व्हाई? प्लांट की ग्रोथ कितनी होगी, प्लांट की ग्रोथ किस हिसाब से होगी, सो दैट डिपेंड्स ऑन द ग्रेविटेशन फोर्स. सो दीज आर सम कॉन्सेप्ट्स विच यू शुड अंडरस्टैंड दैट फिजिक्स इज एवरीवेयर. ओके, द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग रिलेशन ऑफ फिजिक्स इज वॉट वी कैन फील नाउडेज.
It is related to technology and everyday life. Basically, जितने भी technological advancements हो रहे हैं, so you can say everyday life or society. Means what is the effect of physics? What is the relation of physics with technology? Now understand technology. What is technology? Technology means what we are doing is बड़ी बड़ी मशीन्स को छोटा कर रहे हैं हम. सो वॉट पहले जो कंप्यूटर्स बहुत बड़े बड़े होते थे, वी हैव रिड्यूस्ड इट टू द साइज ऑफ अ लैपटॉप, वी रिड्यूस्ड इट टू द साइज ऑफ अ सेल फोन, अ मोबाइल फोन, अ स्मार्टफोन विच यू यूज. दैट इज अ टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट विच वी आर एबल टू डू. सो वॉट वी हैव डन इज वी हैव रिड्यूस्ड द साइज. ओके, वी हैव रिड्यूस्ड द प्रेशर ऑफ एवरी इक्विपमेंट विच इज बींग यूज इन दैट ओके डिवाइस. सो बेसिकली इट इन्वॉल्व्स फिजिक्स, गेटिंग द लॉजिक. सो जो चिप्स बनती हैं, जो इंटीग्रेशन होता है, जो आईसीज होती हैं, आपने देखा हो किसी इंस्ट्रूमेंट में, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट्स में जो आईसीज होती हैं उसमें जो इंटीग्रेशन होता है, इंटीग्रेशन मींस हाई लेवल इंटीग्रेशन और स्मॉल लेवल इंटीग्रेशन, ये सब होते हैं उन चिप्स में कि कितने बड़े सर्किट को हम छोटा कर रहे हैं. तो बेसिकली व्हाट वी आर डूइंग इज वी आर इंटीग्रेटिंग. ओके, हाई लेवल ऑफ इंटीग्रेशन मींस एक बहुत बड़े सर्किट को हमने एक छोटी सी चिप में बना दिया. तो हाउ वी डू इट, हाउ डू वी डू दैट? So that relates to physics. So if physics is not there, we would not be able to develop technologically. And when technology develops, it creates an effect on society, on our everyday life basically. So the physics related to everyday life is like you are you experience some part of physics in your everyday, in your every activity basically. Okay, when you wake up, what happens is that you are getting out from your subconscious mind and getting into your conscious mind. Okay, so after that what happens is when you get up from the bed, you stand and walk. So why are you able to do it? It is due to the forces. You apply a force on the floor, and when you stand up, so you are exerting a force against gravity. Okay, or we can say gravity is acting upon you at the same time. So you start feeling forces since the starting of your day. Then you work out. So what happens in workout? You oppose different forces, you apply different forces, and you see the result of those forces on your body. So basically every activity from eating, cooking, or any of your physical activities involve physics. Okay, so this is the involvement of physics in your daily life, or this is how the physics is related to the other sciences. Okay, now there are some fundamental forces in nature which you might have heard of. So this chapter involves basically a short understanding of these forces. So you should know what are these fundamental forces. I'll show it to you. You might have heard of like gravitational force ke bare mein to sabne suna hoga, the force exerted by gravity. Abhi recently humne ek pura chapter lately niptaya tha. The last video which you might have gone through, it was gravitation. So the first fundamental force of nature is gravitational force. Gravitational force. Second one is electromagnetic force. Third is nuclear force. It is divided into two parts, strong nuclear force and weak nuclear force. Okay, so gravitational force, you know about gravitational force. What is gravitational force? The force which two bodies apply on each other, or which two bodies experience when they are kept at some particular distance apart due to the presence of gravity is called gravitational force. Iska formula bhi humne padha tha. It was gravitational force is like g m1 m2 upon r square, where m1 and m2 are the masses and r is the distance between these two masses. So ye humne padha, understand? So gravitational force is due to gravity. ओके, एंड ग्रेविटी में एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी हमने देखा है, उसकी वजह से फोर्स एक्ट करता है.
कितना फोर्स एक्ट करता है अगर आप कहीं पे खड़े हुए हो, इफ योर मास इज m, तो आप कितना फोर्स लगाओगे जमीन पे, फोर्स ग्राउंड पे mg. ओके, सो दिस इज ग्रेविटेशनल फोर्स ड्यू टू द अर्थ ग्रेविटी. ओके, यही वैरी करता है प्लैनेट टू प्लैनेट. ओके, सेकेंड फोर्स इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स. ये हम अभी डिस्कस करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इन डिटेल. उससे पहले जस्ट गो थ्रू द न्यूक्लियर फोर्स. न्यूक्लियर फोर्स क्या होता है? द स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स ऑफ द यूनिवर्स इज न्यूक्लियर फोर्स. इट रिलेट्स टू एक्टिविटीज विच टेक प्लेस एट अ न्यूक्लियर लेवल. न्यूक्लियर लेवल मतलब एक एटम, एटम के अंदर न्यूक्लियस. एटम सबसे पहले तो बहुत छोटी सी चीज, उसके अंदर न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर इलेक्ट्रॉन. सो उस न्यूक्लियर लेवल पे जाके जो फोर्सेस लगते हैं, सो अंडरस्टैंड, फोर्स जितना डीपली जाके लगेगा, जितना इंटरनल पार्ट पे जाके लगेगा, उतना ज्यादा इफेक्ट लगाता है. ठीक है, सो इफ दिस इज अ फोर्स विच डील्स विद न्यूक्लियर लेवल फोर्सेस, सो इट मीन्स इट इज द स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स इन नेचर. ओके, सो इसीलिए इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स एंड वीक न्यूक्लियर फोर्स. वीक न्यूक्लियर फोर्स इज लाइक, ठीक है, इसकी वजह से इम्पैक्ट जो होता है वो इससे कम होगा, दैट्स इट. बट अंडरस्टैंड, न्यूक्लियर फोर्स के बारे में जब बात होगी तो इट इज द स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स इन द यूनिवर्स. सबसे अच्छा एग्जाम्पल न्यूक्लियर फोर्स का जो होता है, इट इज न्यूक्लियर एक्सप्लोजन. आपने पढ़ा होगा, कई बार हम लोग पढ़ते हैं व्हाट हैपेंस न्यूक्लियर बॉम्ब, अगर इफ यू डिस्पोज अ न्यूक्लियर बॉम्ब एट एनी कंट्री और समथिंग, सो समटाइम्स इट हैज दैट सॉर्ट ऑफ पावर कि वो पूरा का पूरा एक स्टेट, एक कंट्री को एलिमिनेट कर सकता है. सो पॉइंट इज, न्यूक्लियर एक्सप्लोजन्स हैव दैट सॉर्ट ऑफ लेवल. और आजकल जो एडवांसमेंट्स हो रहे हैं, so these researches are going on this nuclear level thing. okay, or real life example jo nuclear explosion ka humme milta hai, it is sun jo hai, it is also a live example of a nuclear reaction going on. okay, usme ek continuous nuclear reaction is happening and due to that only we are able to get light. okay, so ये भी दो तरह का होता है. न्यूक्लियर फोर्स के बारे में बात करें तो ये दो तरह का होता है, वन इज फ्यूजन एंड द अदर इज फिजन. न्यूक्लियर, ओ सॉरी, इट इज फिजन, न्यूक्लियर फ्यूजन एंड न्यूक्लियर फिजन. ये दो टाइप्स होते हैं इसके, न्यूक्लियर फिजन एंड न्यूक्लियर फ्यूजन. फ्यूजन में लाइक इट इज रिलेटेड टू एटम्स, तो इसमें कॉम्बिनेशन ऑफ एटम्स होता है, इसमें डिसइंटीग्रेशन ऑफ एटम्स होता है. फ्यूजन मतलब मिलना, जुड़ना. तो जब दो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स या दो हाइड्रोजन के एटम्स, या ये यू वुड स्टडी अबाउट दीज इन फ्यूचर, सो आई एम जस्ट ट्राइंग टू एनहांस योर नॉलेज ऑन दिस, दैट इट इज रिलेटेड टू कॉम्बिनेशन ऑफ एटम्स, इट इज रिलेटेड टू डिसइंटीग्रेशन ऑफ वन एटम. एक एटम के डिसइंटीग्रेट होने की वजह से क्या क्या चीजें होती हैं, वो इससे रिलेटेड होती हैं. ओके, इसमें कुछ रिएक्शंस होते हैं विच आर अनकंट्रोलेबल. ओके, दीज आर चेन रिएक्शंस, एक से दो, दो से तीन, तीन से छः से बारह, ऐसे एलिमेंट्स बनते जाते हैं इसमें. ओके, सो दीज आर न्यूक्लियर फोर्सेस. सो क्लासिफिकेशन क्या है, एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, एक वीक न्यूक्लियर फोर्स. बिकॉज एक एटम के अंदर भी न्यूक्लियस से रिलेटेड जो फोर्सेज हैं, दोज आर ऑल्सो न्यूक्लियर फोर्सेज. बट जैसे एक न्यूक्लियस ने इलेक्ट्रॉन को होल्ड करके रखा है, सो वॉट वुड हैपन इज, वो इलेक्ट्रॉन अगर हमें उससे निकालना है तो उसमें हमें इतना ज्यादा फोर्स, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स नहीं देना पड़ेगा. इट वुड बी अ वीक न्यूक्लियर फोर्स. ओके, टू टेक आउट दैट इलेक्ट्रॉन फ्रॉम दैट पर्टिकुलर ऑर्बिट एंड शिफ्ट इट इन टू द अनदर ऑर्बिट. ओके, सो दैट वुड बी अ वीक न्यूक्लियर फोर्स. और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स के एग्जाम्पल मैंने आपको बताया, इट इज लाइक रिलेटेड टू रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स. ओके, so this is about the four fundamental forces in nature. okay, then we have laws of conservation. laws of conservation means we have, ye aapne padha hoga, like laws of conservation do tarah ke hote hain. ye laws of conservation are of two types, one is conservation of mass and one is conservation of energy. you might have gone through the same laws in 9th class. okay, 10th में भी रिविजन आपने देखा होगा. मास का कंजर्वेशन मीन्स, यू नो, मास इज बेसिकली, मास कैन नॉट बी क्रिएटेड, ओके, एंड इट कैन नॉट बी डिस्ट्रॉयड, इट इज कंजर्व्ड. मास ऑफ अ बॉडी इज कंजर्व्ड. आप दुनिया में कहीं भी चले जाओ, योर मास वुड नॉट चेंज. योर वेट माइट चेंज बट योर मास विल नेवर चेंज, इट इज कंजर्व्ड. ओके, सो दैट इज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास. केमिस्ट्री में जो इक्वेशंस बैलेंसिंग का आप पढ़ते हैं, दैट इज रिलेटेड टू लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास. इक्वेशंस जो बैलेंस होती हैं केमिस्ट्री में, वो इसी वजह से होती हैं, ड्यू टू द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास. मास ऑफ रिएक्टेंट शुड बी इक्वल टू द मास ऑफ प्रोडक्ट्स. ओके, सो दैट इज ड्यू टू द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास.
Then we have law of conservation of energy. It says that energy can neither be created nor destroyed. It can only be transformed from one form to another form. Okay. So basically it is like, you know, जैसे हमने अभी recently कई examples देखे. If any person climbs a hill, he goes on to the top and then returns. So what would happen is, पूरा रास्ता जब तक वो ऊपर चढ़ता रहा तब तक he had velocity, तो उसके पास kinetic energy थी. But on the top पहुंच के क्या हुआ? On the top पहुंच के kinetic energy तो zero हो गई, but उसके पास अभी भी energy तो है. तो वो एनर्जी कौन सी है? दैट एनर्जी इज पोटेंशियल एनर्जी. सो व्हाट हैपेंड इन द मीनवाइल ऑन दिस पाथ इज दैट काइनेटिक एनर्जी यहां पे आके तो जीरो हो गई टॉप पे. क्यों? वेलोसिटी जीरो तो काइनेटिक एनर्जी जीरो. बट इट डू नॉट मींस कि उस बॉडी की एनर्जी खत्म हो गई. नहीं, जो एनर्जी उसने गेन करी थी पूरा रास्ता वो अब पोटेंशियल एनर्जी के टाइप में स्टोर्ड है उसकी बॉडी में. देन अगेन वहां से जब वो नीचे आएगा गेन विद गेनिंग सम वेलोसिटी नीचे आ गया जीरो हो गया हाइट एक हाइट एच पे गया था वापस आ गया ग्राउंड पे. सो व्हाट हैपेंड वाज वो एनर्जी जो थी उसकी वो लूज हो गई. सो व्हाट हैपेंड पोटेंशियल एनर्जी लूज हो गई लेकिन वेलोसिटी तो गेन की थी उसने उससे उसके पास काइनेटिक एनर्जी आ गई. सो इट वाज अ चेंज फ्रॉम काइनेटिक टू पोटेंशियल पोटेंशियल टू काइनेटिक. ओके एनर्जी ट्रांसफॉर्म्ड इटसेल्फ फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म दैट्स इट बट एनर्जी रिमेन कंजर्व्ड. ओके सो दिस इज वॉट इट डील्स विद लॉ ऑफ कंजर्वेशन. एक आइसोलेटेड सिस्टम है आपका घर है आपके घर में 10 लोग हैं. सो व्हाट वुड हैपन इज इफ एट सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम टू पीपल वेंट समवेयर एंड थ्री पीपल वेंट समवेयर दे केम बैक. सो व्हाट हैपेंड इज एट मॉर्निंग में अगर किसी ने आपका घर देखा हो सब लोग घर में थे. इवनिंग में जब नाइट रात में अगर मान लो कोई आपके घर पे आया उसने वही देखा कि हाँ जितने 10 लोग सुबह थे 10 लोग शाम को हैं. सो बेसिकली दैट इज आइसोलेटेड सिस्टम. ओके दिस इज कंजर्वेशन. बेसिकली जितने आपके एनर्जी है वो कंजर्वड ही रहेगी. ओके सो एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम द इनिशियल एनर्जी एंड द फाइनल एनर्जी वुड बी सेम. ओके दिस इज वॉट वी डू इन कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम ऑल्सो बट दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन द चैप्टर्स एंड हम डिटेल में उसको जो इस चैप्टर का रिविजन आएगा उसमें डिस्कस करेंगे. सो दिस इज ऑल अबाउट द चैप्टर. दीज आर द की पॉइंट्स विच यू नीड टू रिमेंबर. जस्ट गो थ्रू देम properly, go through the videos of the chapter as well as go through this revision video again and again so that you can have a clear understanding of this chapter. Okay, so now we'll discuss some of the questions. Major questions which comes into picture in this would be theoretical only. So questions would be of the type like define any particular force. Like if I would say define strong nuclear force, weak nuclear force, and the questions might be related to some specific terms. Like we have discussed a lot of terms. If someone I ask you what is physics, so you would be able to elaborate on that now. And even if someone asks you that what is law of conservation of energy, so you would be able to explain it. Okay, great. So this was all the explanation part of the chapter. Now let's discuss the questions. Okay, open your books, the NCERT textbooks, and open page number 14. Okay. On page number 14, you can see you have a lot of questions before this one which I am discussing. So these are all theoretical questions. You can just go through the questions, and if any doubts occur, we will discuss in the doubt sessions. But for right now, let's discuss question number 1.11. That is 11th question. It says that science, like any knowledge, can be put to good or bad use depending on the user. You can understand that good and bad use of science are possible. So given below are some of the applications of science. Formulate your views on whether the particular application is good, bad, or something that cannot be so clearly categorized. So understand, what is it trying to say? That the use of science can be done for good as well as bad. So you need to categorize. Like the first thing is mass vaccination. It is mass vaccination against smallpox to curb and finally eradicate this disease from the population. This is obviously a very good cause. Like, if you have the facility of mass vaccination available, then what you need to do is, it is a very good thing due to which you would be able to eradicate a particular type of disease. Okay. Next, we have television for eradication of illiteracy and for mass communication of news and ideas. Understand, television is not a good choice always. Okay. Most of the times when you get addicted to television, or there are a lot of other things due to which television cannot be considered good. But in this, it is saying television for eradication of illiteracy
and for mass communication of news and ideas. So that is a very good thing. Okay, so science led to the good as well as the bad use of any particular thing, any particular advancement. So it's up to us, how do we use it? Okay, next we have prenatal sex determination. You might have heard about this on television also and in different sort of advertisements. It is not at all good. Okay, it's bad. So we have computers for increase in work efficiency, very good. But computers, when you get addicted to it for games or any negative activity, so that would be bad. But here it says computers for increase in work efficiency, that is a very good thing. Then we have putting artificial satellites into orbits around the earth, that is a very good development. Okay, that gives us knowledge, it increases our information. Okay, it helps us to communicate, and even we are able to get weather forecasts due to the satellites only. Then we have development of nuclear weapons, which is bad actually. Nuclear weapons, weapon basically, it's like a weapon, creates war. Having weapons is always pointing out towards war, which is a negative thing. So that's why it is bad. Development of new and powerful techniques of chemical and biological warfare. So new and powerful techniques up till a level at which they are being used for good, then they are good. But nowadays you can see that these chemical and powerful biological weapons which are being developed, that is actually a bad use of science. Okay, so purification of water for drinking, that is very good. Plastic surgery, obviously it is a cure, like if someone gets a wound or something whose mark is not going, and if we are using plastic surgery, then it is actually good. Okay, then we have cloning, if done for a good purpose, then it is good. Okay, but you can understand that if it is being used for a bad cause or something, so then it is really very bad. Okay, great. So after this, let's discuss question number 1.14. this is a very interesting question. See what it says. It says it is more important to have beauty in the equations of physics, understand, beauty in the equation of physics, than to have them agree with experiments. Okay, so the great British physicist P.A.M. Dirac held this view, criticized this statement. Look out for some equations and results in this book which strike you as beautiful. Okay, so when we talk about beauty of physics, so it is basically the beauty of science. Okay, so how do you analyze the beauty of science? Let me explain it to you. See, there are some formulas which you already know, but there are some formulas which might be new to you. So just try to analyze them, try to find them out and try to explore them, what I am trying to tell you. See, we have the formula of energy. According to Einstein, it is E equals to mc square. Okay, we have E equals to h nu. This is basically energy of photon. This is basically energy of light. Then we have E equals to half mv square. This is formula of kinetic energy. Kinetic energy, which is energy of a particle in motion. Then we have, let's say, E equals to mgh, which is the formula of potential energy. Okay, then we have work done, which is equals to F into D, that is force into distance. And you know that energy can be termed as the work done. The change in kinetic energy, the change in energy is called work done. That is, change in kinetic energy is termed as work done. So basically, when you check, the dimensions of all of these would be same. If you want to calculate it, if you want to find it, you can find it out. The dimensions, mgh, what is the dimension of mass? M. What is the dimension of g? It would be lt minus 2. What would be the dimension of h? It would be l.
So the overall dimension would come out to be ML2 T minus 2. Okay, if you want to calculate the dimension of this M mass, dimension of mass is MV square, means LT minus 1 whole square. So this gives out to be ML2 T minus 2, again the same. So similarly, dimensions of all these entities are same, but we have different formulas. So this is the beauty of physics. Understand, we have different formulas for different entities, for different energies, for different, even this is work done, okay, but the dimensions of all the equations are same, okay. So somewhat these things are related. That is the beauty of physics. This is what they want to discuss in the question, okay. So similarly, the other questions also are also related to the same concepts which we have gone through. So just go through the previous videos, go through the revision video and try to attempt the questions, and if there would be any doubts, we discuss in the doubt session, okay. So let's start with the second chapter, okay. So let's start with chapter number 2, which is units and measurement, okay. So while revising, these are the main points which you need to remember, okay. You have already gone through the concepts in revision. I am trying to explain them again, okay. So it would be great if you can go through the previous video of the chapter and then you go through this revision video, as I already told you. So the first thing is system of units. We have already discussed about system of units. So in general, there are three types of system of units. Like the first one, let's say it is MKS, okay. The second one is CGS, okay. And then we have FPS, okay. These are the three system of units, okay. In MKS, what is MKS? MKS means, like, this M stands for meter, this is kilogram, and this stands for second. So it means that the unit of length in this would be meter, and in this system it would be kilograms, and in this system it would be second. Next we have CGS. In CGS we have centimeters, gram, and second. So the unit of time remains same, but the unit of length becomes centimeter, and unit of mass becomes gram, and time remains same, okay. We have FPS. FPS means foot, pound, and second, okay. So these are the three system of units. Now you understand, you already gone through a lot of these. Like if you need to change the system of units from one to another, like if I give you a unit, let's say if I have, let's say 9 newtons of force, if I have nine newtons of force, okay, and if I ask you to change to another, let's say if I ask you to change it to CGS system, so what would happen is Newton means, we know that the formula is F equals to MA, so basically mass ki unit kilogram hoti hai and acceleration ki meter per second square hoti hai, okay. So basically hame kya diya hua hai, 9 kilogram meter per second square, okay. So what we need to do is, we need to convert this into another system of units, okay. Let's say CGS में convert करते हैं. CGS में convert करेंगे तो किलोग्राम को हमें ग्राम में चेंज करना होगा, मीटर को हमें सेंटीमीटर में convert करना होगा, and second would remain same, okay. So how to do it? 9 would be the same unit. किलोग्राम को ग्राम में convert करना है, so what you need to do is 1000 से multiply करेंगे. Why? Because we know that 1 किलोग्राम equals to 1000 grams, and similarly 1 meter equals to 100 centimeters, okay. So yahan pe yahi put karenge, 9 kilogram meter, meter ko centimeter mein kar rahe hain, to meter ke liye yahan pe we multiply with 100. Main yahan pe units likh deta hu because it would be easy for you. 100 grams and meter, meter ko jab convert karenge, so it would be 1 into 100, that is centimeters, and second square would remain same, okay. So the unit which you would be getting would be 3 zeros idhar, 2 zeros idhar, so it would be 9 into 10 raised to the power 5 centimeter gram per second square, okay. So this would be the conversion of from one system of units to the next,
Okay. So this was a basic preliminary method which you apply mostly. Okay. So in general, in case of this chapter, if we talk about, there is a specific type of formula which you can use. Okay. It is n1 u1 equals to n2 u2. Okay. Where u1 is let's say any system of units and u2 is another system of unit. This is agar ye mks hai to ye cgs ho jayega. Okay, this is system of units aur ye wo term hoti hai jo hame leke aani hai ki like if I say 1 kilogram kitne grams, so this is how you find out kitne. So if I say n1 hame find karna hai, so what I need to do is n2 into u2 by u1. This would be the value of n1. If we need to find out n1, so it would be n2 in n2 u2 by u1. Jaise isi ko dekhe, humne abhi dekha tha 9 kilogram meter per second square. Isko hume change karna tha. Okay. So how we did was simple. It is like isko hum aise bhi likh sakte hain, kilogram meter second raised to the power minus 2. Okay. So here we would be यहाँ पे if you want you can use dimensions. Okay, dimensions जब आएंगे calculation में तब हम उसको use करेंगे. अभी it is simply like you can put in the values. जैसे अगर ये निकालना है कि नई unit में ये कितना होगा, that is CGS में ये n1 की value कितनी होगी. So simply you need to put in this 9, and unit की हम बात करें तो u2 means जो n1 हमें निकालना है CGS में. So u1 would be CGS वाला पार्ट एंड u2 would be MKS, ये जो हमारा रेगुलर यूनिट है वो वाला पार्ट. सो इट वुड कम आउट टू बी लेट्स से किलोग्राम अपॉन ग्राम एंड इट इज मीटर्स, सो इट वुड बी मीटर्स अपॉन सेंटीमीटर्स एंड यहाँ पे सेकेंड वुड बी लाइक सेकेंड रेज टू द पावर माइनस 2 अपॉन सेकेंड रेज टू द पावर माइनस 2. सो इसकी यूनिट चेंज नहीं होगी. ओके okay. So, ये कितना आएगा, ये आएगा आपका 9 इंटू इट वुड कम आउट टू बी 1000 ग्राम्स अपॉन ग्राम्स और यहाँ पे 100 सेंटीमीटर अपॉन सेंटीमीटर एंड दैट्स इट. सो ग्राम एंड ग्राम भी कैंसिल, सेंटीमीटर कैंसिल, अगेन इट वुड कम आउट टू बी 9 × 10 रेज टू द पावर 5. द सेम थिंग जो हमारे पास पहले रिजल्ट में आई थी. बट आई वुड सजेस्ट कि अगर यूनिट कन्वर्जन आता है तो यू कैन यूज डायरेक्ट मेथड जैसा हम शुरुआत से करते आ रहे हैं. ओके, सो दिस इज सिस्टम ऑफ यूनिट्स. ये तीन टाइप के सिस्टम ऑफ यूनिट्स होते हैं विच यू शुड नो. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, इन जनरल जब भी कोई न्यूमेरिकल करेंगे तो मोस्टली यू द थिंग्स विच यू वुड बी यूजिंग, अभी तक आपने देखा होगा कई बार वी से कि इसकी SI यूनिट क्या है. सो SI यूनिट इज basically a unit which is categorized by the system international units. Basically एक organization है which decides कि किस entity की हम कौन सी unit use करेंगे. So basically that is the SI, that is the system international unit है. तो कभी भी हमें किसी भी unit check करनी हो, SI unit means which is universally accepted. Okay, so that unit is SI unit. SI unit जैसे कि mass की हमने देखा है, mass की SI unit किलोग्राम होती है, फोर्स की SI यूनिट न्यूटन होती है. तो हर एलिमेंट जो भी हम पढ़ते हैं उसमें वी हैव दिस टॉपिक रिटन ओवर देयर दैट किसकी SI यूनिट क्या होती है. सो SI यूनिट्स में यूनिट मींस व्हिच वुड बी लाइक यू नो एक्सेप्टेड यूनिवर्सली. ओके, सो दैट इज द SI यूनिट. और उसके अलावा जो सिस्टम ऑफ यूनिट्स होते हैं उसमें ये तीन सिस्टम्स होते हैं, MKS, CGS एंड FPS. ओके, सो यू शुड रिमेंबर दिस. ओके, great. So let's move on to next topic. It is types of errors. Errors के बारे में हम बात कर लेते हैं. Like you should understand कि errors किस चीज के बारे में यहां पे बोला जा रहा है. Errors, you should know कि जब हम measurement करते हैं, like if we are measuring any entity from with a scale or with any other instrument, so what happens is there are a lot of causes due to which अलग अलग तरह की errors होती हैं. Okay, so majorly जो errors होती हैं, like जैसे जो कोई instrument है which is working in you know in a very hot environment, so what would happen is it might occur some heat loss.
तो उसकी वजह से उसके एक्चुअल मेजरमेंट में प्रॉब्लम आ सकती है. उसके अलावा लेट से आप एक स्केल से कोई लेंथ मेजर कर रहे हो, ठीक है. नाउ इफ अ लेंथ, जो हमारा जो नॉर्मल स्केल होता है घर पे हम जो यूज करते हैं, उसमें जो लीस्ट काउंट होता है, लीस्ट काउंट मतलब मिनिमम पॉसिबल जो लेंथ मेजर कर सकते हो आप उससे, वो कितनी कर सकते हो, उससे जो मिनिमम लेंथ आप मेजर कर सकते हो, इट इज लाइक द शॉर्टेस्ट डायमेंशन. यानी कि एक सेंटीमीटर को भी 10 पार्ट में डिवाइड किया होता है, तो एक सेंटीमीटर को अगर 10 पार्ट में डिवाइड किया हुआ है तो 1/10 ऑफ अ सेंटीमीटर आप उससे मेजर कर सकते हो, यानी कि 0.1 सेंटीमीटर, या फिर 0.1 सेंटीमीटर बोलूँ या 1 mm बोलूँ, तो दैट वुड बी वन एंड द सेम थिंग. सो दिस इज वॉट यू कैन मेजर, लीस्ट जो आप मेजर कर सकते हो इट इज दिस. बट इसका मतलब बेसिकली समझो, अगर आप लेंथ मेजर कर रहे हो, जैसे जो स्केल है, स्केल पे क्या होता है, स्केल पे मार्किंग होती है, जैसे यहाँ से स्केल स्टार्ट है तो यहाँ पे 1 होगा, यहाँ पे 2 होगा, यहाँ पे 3 होगा, और बीच में कुछ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 डिविजन होते हैं. मीन्स ये एक पूरी चीज 10 पार्ट्स में डिवाइडेड है. ओके, सो पॉइंट इज ज़्यादा से ज़्यादा क्या मेजर कर सकते हो आप इससे. अगर ऐसा मान लो कोई लेंथ है, जैसे लेंथ जो मेजर करोगे 1.5, 1.6, 1.7, 1.9 इस तरह से मेजरमेंट होगा इससे. बट मान लो अगर कोई लेंथ 1.55 है तो ये इससे मेजर नहीं हो पाएगी स्केल से. गेटिंग द लॉजिक? तो इसमें जब मेजर करोगे तो आप या तो 1.5 ले लोगे इसको या 1.6 ले लोगे, यानी कि वो जो थोड़ी सी चीज़ थी 0.05 की, वो एरर होगी ना कैलकुलेशन में. तो इसी तरह से कई सारे इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं, जैसे अभी 11th में आपने पढ़ा होगा वर्नियर कैलिपर्स, स्क्रू गेज, स्पेरोमीटर, ये सारे इंस्ट्रूमेंट्स में क्या होता है, एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ लीस्ट काउंट. लीस्ट काउंट आपको पता होना चाहिए, व्हेन वी टॉक अबाउट लीस्ट काउंट का मतलब होता है सबसे छोटा मेजरमेंट जो हम किसी भी इंस्ट्रूमेंट से ले सकते हैं. जैसे वो कैसे निकालते हैं, मैक्सिमम जितना इससे हम मेजरमेंट ले सकते हैं वो अपॉन जितने इसके डिविजन्स हैं, अपॉन नंबर ऑफ डिविजन्स. मतलब मैक्सिमम लेंथ हम एक स्केल से कितनी ले सकते हैं, 10 सेंटीमीटर्स, और बेसिकली कितने डिविजन, कितने डिवाइड हमने कितने पार्ट्स में उसको डिवाइड किया है. जैसे 10 सेंटीमीटर का स्केल है तो उसमें टोटल डिविजन्स कितने हो जाएंगे, एक डिविजन में 10, तो 10 डिविजन्स में टोटल 100 डिविजन्स हो जाएंगे. 100 डिविजन्स कितनी लेंथ मेजर कर रहे हैं हम उससे, 10, तो इसका 0.1, वही जो मैंने आपको बताया था. ओके, सो दिस इज द लीस्ट काउंट ऑफ अ स्केल. इसी तरह से हर डिवाइस का लीस्ट काउंट आप मेजर कर सकते हो. ओके, कई इंस्ट्रूमेंट्स में दिया हुआ होता है, तो दैट लीस्ट काउंट इज बेसिकली द एरर पॉसिबल. ठीक है, लीस्ट काउंट हमेशा एरर हो इट इज नॉट नेसेसरी, बट व्हाट इज लीस्ट काउंट, आप सिंपल इतना समझो अभी तो कि व्हाट इज अ लीस्ट काउंट. ठीक है, लीस्ट काउंट इस तरह से निकलता है. नाउ अगर एक ऑब्जेक्ट में ऑलरेडी आपको दिया हुआ है कि एरर कुछ पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ एरर पॉसिबल है, ठीक है, जस्ट अंडरस्टैंड कि आप कोई एंटिटी ए मेजर कर रहे हो. ठीक है, अब अगर मैंने बोला इसको आप जिस इंस्ट्रूमेंट से मेजर कर रहे हो उसमें कुछ पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ एरर है, तो उस एरर को हम डेल ए से रिप्रेजेंट करते हैं. ओके, डेल ए इज द एरर. तो ये एरर का मतलब क्या है, ये एरर का मतलब ये है कि ये चीज ज्यादा भी हो सकती है, थोड़ी सी कम भी हो सकती है. ठीक है, तो इसीलिए हम यहाँ पे लिखते हैं प्लस माइनस, यहाँ लिखते हैं डेल ए और यहाँ लिखते हैं ये. तो बेसिकली ये वैल्यू होती है एक्चुअल वैल्यू, ये जो आपने मेजर करी उसमें एरर प्लस माइनस हो सकती है. कई बार होता है ना, हम जब कैलकुलेशन जब हम दुकानों पे जाते हैं या कभी भी ऐसा होता है तो उसमें होता है कम ज़्यादा, कि लाइक थोड़ा बहुत कम ज़्यादा जो भी हो सकता है, तो दैट इज़ कम ज़्यादा, ये कम ज़्यादा है. एरर को हमने इसमें ऐड भी कर, ज़्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है. 1.5 की जगह पे 1.55 जो मैंने बोला था, 1.55 की जगह मैंने क्या बोला, आइदर यू वुड बी यूजिंग 1.5 और यू वुड बी यूजिंग 1.6. 1.5 हुआ कम वाला, 1.6 हो गया ज्यादा वाला. ओके, सो दैट इज प्लस माइनस ए. ओके, अंडरस्टैंड, जनरल रिप्रेजेंटेशन जो आपको दिखेगा वो ये दिखेगा, ए एम प्लस माइनस डेल ए, ये होता है जनरल रिप्रेजेंटेशन किसी भी मेजर्ड क्वांटिटी का, जहां पे ये ए एम जो होता है, ये ए एम होती है मीन मेजर्ड वैल्यू, मीन Measured value क्या होता है, कैसे होता है, लेट्स डिस्कस अबाउट दैट, कि कितने एलिमेंट्स, कितनी चीजें आती हैं इसमें पिक्चर में, बिकॉज उसी के हिसाब से यू वुड बी एबल टू अंडरस्टैंड दैट हाउ मेनी टाइप्स ऑफ एरर्स आर देयर. कोई भी एलिमेंट, कोई भी एंटिटी मान लीजिए हम अगर मार्क मेजर कर रहे हैं तो उसकी मेजर्ड वैल्यूज हम ले लेते हैं, लेट्स से a1, a2, a3, a4 टिल an, उसको n टाइम्स हमने मेजर किया. ओके, These are called measured values. Then हमने क्या किया, हमने इसका मीन निकाल लिया. मीन मीन्स वॉट,
Simple. A1 plus A2 plus A3 plus An upon N. तो ये जो mean आएगा, this would be the mean value, mean measured value. ठीक है, generally इसी को हम जब mean इतना बड़ा है कि इतनी सारी values का mean ले लिया, तो इसी को हम true value भी मान लेते हैं कई बार. True value और mean measured value में फर्क क्या होता है? True value का मतलब है मैंने आपको एक length दे दी, एक line दे दी, या एक पर्टिकुलर अमाउंट दे दिया. आई सेड दैट इट इज 1.5 किलोग्राम्स, दैट्स इट. वो 1.5 किलोग्राम्स एक उसका वेट मैंने आपको बोल के दे दिया, एंड नेचुरली एक्सेप्टेड है कोई चीज है जो 1.5 किलोज की ही आती है. सो व्हाट वुड हैपन इज दैट वुड बी द ट्रू वैल्यू. लेकिन जब आपने उसको उस पर तोला, व्हेन यू वेटेड ऑन अ वेट किसी इंस्ट्रूमेंट पे जिसमें कुछ एरर थी, आपको वो 1.1 किलो आया या आपको वो 0.99 किलो आया, सो वो फर्क पड़ता है उसमें. सो दैट इज अ डिफरेंस. तो यू जस्ट नीड टू रिमेंबर दैट दिस इज द मीन वैल्यू. ओके, अब टू फाइंड आउट एरर, या किस तरह से हम कैलकुलेट करें एरर कैसे निकलेगी. सो एरर हर एक मेजर्ड वैल्यू में एरर होगी कुछ ना कुछ, तो वो कैसे निकलेगी? वो निकलती है ऐसे, डेल ए वन इक्वल्स टू ए एम माइनस ए वन, डेल ए टू इक्वल्स टू ए एम माइनस ए टू, एंड सिमिलरली डेल ए एन इक्वल्स टू ए एम माइनस ए एन. गेटिंग? सो दीस वुड बी कॉल्ड एज एब्सोल्यूट एरर्स. एब्सोल्यूट एरर्स, दीज आर कॉल्ड एब्सोल्यूट एरर्स. ए डेल ए वन, डेल ए टू, डेल ए एन. इनमें हमने क्या किया? सिंपल है, ए वन से ए एन तक वैल्यूज मेजर हुई थी, हमने उनका मीन लिया, हमारे पास मीन वैल्यू आ गई ए एम. एम में से हर एलिमेंट को हमने सब्ट्रैक्ट करा दिया. ऑब्वियसली ये मेजर्ड वैल्यू थी, ये मीन वैल्यू थी, कितना इनमें डिफरेंस है वही तो एरर हो जाएगी. गेटिंग द लॉजिक? तो मीन वैल्यू में से हमने इस मेजर्ड वैल्यू को सब्ट्रैक्ट कराया, दैट गेव अस एरर, डेल ए वन, डेल ए टू, टिल डेल ए एन. तो ये हुई एब्सोल्यूट एरर्स. और इन सबका मीन निकाल लिया हमने, फिर इन सबका मीन निकाला, मतलब वॉट वी डिड वॉज डेल ए वन प्लस डेल ए टू प्लस प्लस डेल ए एन तक कर दिया अपॉन एन. इससे हमारे पास आ गया डेल ए एन. ये हुई आपकी मीन एब्सोल्यूट एरर, मीन एब्सोल्यूट एरर. गेटिंग? दिस इज हाउ यू कैलकुलेट डिफरेंट एरर्स. क्या किया हमने? आई एम एक्सप्लेनिंग इट वंस अगेन. A1 से AN तक मेजर करी, ये सारी मेजर्ड वैल्यूज हैं. A1, A2, A3 मेजर्ड किसकी वैल्यूज हैं? कोई भी एंटिटी ले लो आप, लेंथ मेजर कर लो, टाइम मेजर कर लो, वेट मेजर कर लो, व्हाटएवर. ये दिस इज जस्ट एन एग्जांपल टू एक्सप्लेन यू एरर कैसे निकालते हैं. सो A1, A2, A3 रीडिंग्स ले ली हमने, देन इनका मीन निकाला AM. ठीक है, सो दिस इज द मीन वैल्यू. ओके, मीन वैल्यू निकाल ली, देन हर मेजर्ड वैल्यू में कुछ ना कुछ एरर होगी, हर एक को AM में से सब्ट्रैक्ट कराया. सो AM माइनस A1, A1 माइनस A2, AM माइनस AN सारे आए. ये क्या आया? डेल ए वन, डेल ए टू, डेल ए एन, ये आई हैं एरर्स हर मेजरमेंट में. तो इसीलिए हमने इनको कह दिया एब्सोल्यूट एरर्स. ओके, एब्सोल्यूट एरर्स आ गई सारी एरर, इन सब का भी मीन निकाल लिया, उससे हमारे पास क्या आई? मीन एब्सोल्यूट एरर. ये वाली एब्सोल्यूट एरर्स हैं, वो मीन एब्सोल्यूट एरर है डेल ए एन. दिस इज मीन एब्सोल्यूट एरर. ओके, सो दीज आर टू टाइप्स. आगे और डिस्कस करते हैं. सो इस तरह से हम वैल्यूज में से एरर्स निकालते हैं, और रिप्रेजेंट कैसे करते हैं वो आई टोल्ड यू, दैट इज ए एम प्लस माइनस उसकी एरर, दैट इज डेल ए. सो एरर, यू गॉट द कॉन्सेप्ट. पहली एरर हमने पढ़ी एब्सोल्यूट एरर, एब्सोल्यूट एरर. दूसरी हमने पढ़ी मीन एब्सोल्यूट एरर. तीसरी इज लेट्स से फ्रैक्शनल एरर. कई कई किताबों में आपको ये रिलेटिव एरर की तरह भी मिलेगा, रिलेटिव एरर. एरर व्हाट इज दिस? रिलेटिव या फ्रैक्शनल? फ्रैक्शनल आ गया मतलब फ्रैक्शन आएगा पिक्चर में. सिंपल है, डेल ए एम अपॉन ए एम, दिस इज फ्रैक्शनल एरर. अगर इंडिविजुअल मेजरमेंट है तो सिंपली यू कैन राइट एज डेल ए अपॉन ए. ये होता है फ्रैक्शनल एरर या रिलेटिव एरर. रिलेटिव, यू कैन अंडरस्टैंड दिस इज रिलेटेड टू दिस. ओके, फोर्थ वन इज परसेंटेज एरर.
परसेंटेज एरर, ये सबसे ज्यादा काम में आएगी, परसेंटेज एरर के ऊपर क्वेश्चंस भी आते हैं. सो अंडरस्टैंड, परसेंटेज एरर इज यही चीज, डेल ए अपॉन ए इंटू 100%, सिंपल. ओके, डेल ए अपॉन ए इंटू 100%, ये रिजल्ट आ जाएगा आपका एज अ परसेंटेज एरर. ठीक है, तो रिप्रेजेंट कैसे करोगे आप किसी भी एंटिटी को? इट वुड बी लाइक, अगर ए मेजर्ड वैल्यू है प्लस माइनस उसमें जो एरर है. ओके, इस तरह से आप रिप्रेजेंट करोगे किसी भी वैल्यू को, कभी भी कोई क्वेश्चन आएगा. सो दिस इज हाउ यू आर गोइंग टू यूज दैट. ओके, ग्रेट. सो ये रिप्रेजेंटेशन है किसी भी एंटिटी का, वेन यू हैव द एरर एंड द मेजर्ड वैल्यू टुगेदर. ठीक है, दैट्स इट. सो दिस इज अबाउट द टाइप्स ऑफ एरर्स. अब एक चीज जो हमें ध्यान में रखनी होती है, दैट इज अगर एडिशन हो रहा है या सब्ट्रैक्शन हो रहा है, तब एरर्स कैसे डील करोगे आप एरर्स से? तो दैट शुड बी क्लियर इन योर माइंड कि अलग अलग सिनेरियोज में हम अलग अलग चीजें करते हैं. इट इज लाइक, लेट्स से पहली चीज हम देख लेते हैं, एडिशन और सब्ट्रैक्शन में क्या होता है. एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन इज लाइक, जैसे कोई एंटिटी है लेट्स से ए प्लस माइनस डेल ए और दूसरी एंटिटी है बी प्लस माइनस डेल बी. अब इन दोनों एंटिटीज को अगर लेट्स से दिस इज एक्स एंड दिस इज वाई, अगर मुझे एक्स प्लस या माइनस वाई करना है, तो जो एरर आएगी, जो रिजल्टेंट क्वांटिटी है जेड, इसमें जो एरर आएगी वो कैसे निकलेगी? एरर इन जेड. तो इसका डेरिवेशन करने की जरूरत नहीं है, यू कैन सिंपली अंडरस्टैंड कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन के केस में एरर भी ऐड हो जाती है. सिंपली इट वुड कम आउट टू बी प्लस माइनस, मतलब डेल जेड की वैल्यू क्या निकलेगी? प्लस माइनस इसकी एरर डेल ए प्लस डेल बी. आप ऐड करो या सब्ट्रैक्ट करो, एरर यही निकलेगी. गेटिंग द लॉजिक, ये एरर आएगी इस केस में. ठीक है, सो दिस वुड बी द एरर कि जब आप चीजों को ऐड कर रहे हो. सेकंड इज एडिशन, मल्टीप्लीकेशन एंड डिविजन. मल्टीप्लीकेशन एंड डिविजन, मल्टीप्लीकेशन एंड डिविजन में क्या होता है? मल्टीप्लीकेशन एंड डिविजन इज लाइक, जब हम चीजों को मल्टीप्लाई करते हैं, यही दो चीजें ले लेते हैं एक्स वाई, अगर आपको कोई जेड निकालना है विच इज इनका मल्टीप्लीकेशन, या अगर जेड है एक्स डिवाइडेड बाय वाई, तो क्या होगा? तो सिंपल फ्रैक्शनल एरर पिक्चर में आ जाती है. मतलब डेल जेड अपॉन जेड, ये जो आएगा डेल जेड अपॉन जेड जो एंटिटी निकलेगी, तो ये आ जाएगी आपकी प्लस माइनस डेल ए अपॉन ए प्लस डेल बी अपॉन बी. दिस वुड बी द रिजल्टेंट फ्रैक्शनल एरर ऑफ एडिशन या मल्टीप्लीकेशन या डिविजन के केस में. जो रिजल्टेंट एरर आएगी इसमें, फ्रैक्शनल एरर इसमें, वो इस तरह से हो जाएगी. ओके, रिमेंबर, जब ऐड या सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो एरर ऐड हो जाएगी, बट पीछे प्लस माइनस लगेगा क्योंकि एरर है. ठीक है, जब मल्टीप्लीकेशन या डिविजन कर रहे हैं तो फ्रैक्शनल एरर ऐड हो जाएगी और पीछे प्लस माइनस लग जाएगा. प्लस माइनस तो एरर की वजह से लग रहा है. गेटिंग द लॉजिक. सो ये हुआ एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लीकेशन, डिविजन. एक और टाइप आता है इसमें, वो भी मैं समझा देता हूं. एक और टाइप जो आता है वो आता है पावर्स. जब चीजें रेस टू सम पावर्स हो तो क्या होता है? जैसे मान लो अगर आपका z जो है वो आ रहा है x की पावर कुछ m और y की पावर n, तो एरर्स का क्या होगा? सिंपल, जो अभी हुआ था वही होगा. करना क्या है? प्लस माइनस डेल z की जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी डेल z अपॉन z, अगेन वो आ जाएगी प्लस माइनस x की पावर m है तो एरर x में जो एरर थी उसको m से मल्टीप्लाई करा दो, डेल a अपॉन a प्लस इस पे n है तो इसको n से मल्टीप्लाई करा दो, डेल b अपॉन b. ये रिजल्टेंट हो जाएगा एरर का. रिजल्टेंट मतलब डेल z अपॉन z आ जाएगा प्लस माइनस m इंटू m, क्योंकि इसकी पावर m है, इंटू डेल a अपॉन a प्लस इसकी पावर n है तो n इंटू डेल b अपॉन b हो जाएगा. सिंपल. सो दिस इज द फ्रैक्शनल एरर का रिजल्ट जो हमें मिलेगा. ठीक है, सो ये याद रखना है आपको, इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं. ठीक है, सो जस्ट रिमेंबर दिस थिंग. नेक्स्ट थिंग विच वी वुड बी डिस्कसिंग वुड बी डायमेंशनल एनालिसिस. डायमेंशनल एनालिसिस, डायमेंशंस कैसे फाइंड करते हैं ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं. सो जस्ट फॉर अ रिविजन, लेट्स वील मेक इट क्विक. मेजर जो डायमेंशंस कैलकुलेट होते हैं वो कैलकुलेट होते हैं एम एल टी में. कुछ फंडामेंटल यूनिट्स होती हैं मास, लेंथ और टाइम.
इनके इनको मेजर करके इनके हिसाब से वी फाइंड आउट डायमेंशंस. इसके अलावा दो एंटिटीज और होती हैं विच इज एम्पियर एंड टेम्परेचर विच इज डिनोटेड बाय के. ये रिप्रेजेंट्स मास, दिस रिप्रेजेंट्स लेंथ, टी रिप्रेजेंट्स टाइम, ए रिप्रेजेंट्स ए किसकी यूनिट होती है, ए एम्पियर होती है करंट की यूनिट, दिस वुड बी एम्पियर. और K is Kelvin, that is the unit of temperature. This is the unit of temperature. ये पांच physical quantities हैं जो dimensions को represent करने के काम में आती हैं. अब कैसे find करेंगे? Simple logic है, किसी भी चीज की unit पे focus करो. जैसे let's talk about energy. Energy का formula है half m v square. Okay, half constants का dimension. हाँ, इसमें कुछ चीजें आती हैं जैसे डायमेंशनल कॉन्स्टेंट कौन से होते हैं और डायमेंशनल लेस कॉन्स्टेंट्स कैसे होते हैं. जैसे देखो, डायमेंशनल कॉन्स्टेंट्स, पहली चीज डायमेंशनल कॉन्स्टेंट्स कौन से होते हैं, जैसे आपने पढ़ा होगा ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट, ये इज डायमेंशनल कॉन्स्टेंट, इसका एक डायमेंशन है एंड देन ऑल्सो ये कॉन्स्टेंट है. लेट से आर, अभी आपने इलेवेंथ में आगे पढ़ने वाले हो, गैस कॉन्स्टेंट, यूनिवर्सल गैस कॉन्स्टेंट, और एवोगैड्रो नंबर पढ़ा होगा आपने, ठीक है. दूसरा आता है डायमेंशन लेस कॉन्स्टेंट्स, जैसे 1, 2, 3 एंड ये जो कॉन्स्टेंट्स होते हैं ए बी सी, कोई भी कॉन्स्टेंट क्वांटिटी है के, तो ये सारे क्या कहलाते हैं, ये डायमेंशन लेस कॉन्स्टेंट्स कहलाते हैं. ओके, तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए. कॉन्स्टेंट मतलब इसका कोई, ये डायमेंशन लेस है, ठीक है. ओके, सो व्हाट वुड बी द डायमेंशन ऑफ दिस. मास का यूनिट होती है किलोग्राम और वेलोसिटी इज लाइक मीटर पर सेकेंड का यहाँ पे होल स्क्वायर हो रखा है. सो यूनिट क्या आएगी, किलोग्राम मीटर स्क्वायर अपॉन सेकेंड स्क्वायर. ये मास है, ये लेंथ है और ये टाइम है. तो डायमेंशन, डायमेंशन में क्या चीजें आई, एम एल और टी. तो एम की पावर 1 है, मीटर स्क्वायर एल, एल की यूनिट 2 है एंड टाइम की यूनिट है सेकेंड स्क्वायर. सो इसकी यूनिट आएगी टी स्क्वायर. ओके, तो डायमेंशन क्या हो गया इसका, इट वुड बी एम 1 एल 2 टी माइनस 2. ओके, गेटिंग द लॉजिक. सो दिस इज द डायमेंशन. इस तरह से डायमेंशन कैलकुलेट होता है. सिंपल, बस यूनिट का ध्यान रखना है. यूनिट कैलकुलेट हो गई, डायमेंशन आ गया. ओके, सो कुछ और क्वांटिटीज, जस्ट रिमेंबर कि इन एंटिटीज का ही यूज होता है डायमेंशन कैलकुलेट करने में. और भी देखते हैं, एक एग्जाम्पल और देखते हैं. होप पहले आप कर चुके होंगे इसको क्लियर. लेट से मोमेंटम, मोमेंटम लेते हैं. पी इक्वल्स टू एम इन टू वी होता है. और ओके, मोमेंटम, मोमेंटम में मास इंटू वेलोसिटी है. मास की यूनिट अगेन किलोग्राम और वेलोसिटी की यूनिट मीटर पर सेकंड. तो मीटर पर सेकंड है तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो, किलोग्राम मीटर सेकंड की पावर माइनस 1. तो ये तो हो गया आपका एम की पावर 1, एल की पावर 1 और इधर टी की पावर माइनस 1. सो इसका डायमेंशन ये आ गया. कुछ एंटिटीज ऐसी भी होती हैं जिनका डायमेंशन में ये दोनों चीजें नहीं आएंगी या कोई एक चीज नहीं आएगी. जैसे वेलोसिटी ले लेते हैं, वेलोसिटी की यूनिट होती है मीटर पर सेकंड. ओके, या फिर मीटर सेकंड की पावर माइनस 1. तो इसमें क्या हुआ, मास तो कहीं आई नहीं, एम 0 एल 1 टी माइनस 1, सिंपल, दैट्स इट. इस तरह से डायमेंशंस कैलकुलेट होते हैं. अब डायमेंशन तो कैलकुलेट कर लिया, इसका यूज क्या है. सो अब वो देखते हैं कि इसका यूज क्या है. ओके, सो in dimensional analysis we have understood how to find out dimensions. Now we would see the applications, matlab iska use kya hai, humne jo sikha uska use kya hai, kyun ye dimensions kahan kahan kaam mein aate hain. So the first and the foremost use is to check the accuracy of any equation, any mathematical equation, checking the consistency of any equation. इसे हम principle of homogeneity of dimensions भी बोलते हैं. क्या बोलते हैं, principle of homogeneity of dimensions, ये भी बोलते हैं homogeneity, principle of homogeneity of dimensions. क्या करना होता है इसमें, simple, कोई भी इक्वेशन आपको दे रखी है, सो व्हाट यू नीड टू डू इज डायमेंशंस ऑफ
LHS को इक्वेट करना होता है डायमेंशंस ऑफ द RHS से. LHS के डायमेंशन और RHS के डायमेंशन को इक्वेट करना होता है. अगर ये इक्वल है तो उसका मतलब इक्वेशन इज कंसिस्टेंट, इक्वेशन सही है. अगर कैसे सही है, डायमेंशनली सही है. ओके और अगर ये इक्वल नहीं है तो इसका मतलब डायमेंशनली इक्वेशन सही नहीं है. गेटिंग डायमेंशन ऑफ LHS इक्वल टू डायमेंशन ऑफ RHS करने हैं. करते कैसे हैं, लेट्स सी. मैंने आपको एक इक्वेशन दे दी, लेट्स से कुछ नई इक्वेशन ट्राई करते हैं इस बार. देर आर यूनिट्स, बहुत सारी यूनिट्स हमने देख ली, मोमेंटम देख लिया, फोर्स देख लिया, एंड अभी जो ग्रेविटेशन फोर्स हमने पढ़ा था ना वो देखते हैं. जैसे इसमें हमने बोला F इक्वल्स टू जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर. ठीक है, F इक्वल्स टू जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर. नाउ इसमें यू शुड रिमेंबर कि G के डायमेंशंस क्या होते हैं. इसके लिए मतलब ये क्वेश्चन करने के लिए आपको G के डायमेंशंस याद होने चाहिए. ये आपने पढ़ा हुआ होगा बेसिकली. इसका डायमेंशन निकालना है अगर G का तो देखो कैसे निकलेगा. ये मैंने आपको पहले भी बताया, आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग इट फॉर रिविजन पार्ट. ओके, G इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसको इधर ले जाएंगे, F R स्क्वायर अपॉन M1 M2. यानी कि F की यूनिट क्या होती है, न्यूटन, न्यूटन मीटर स्क्वायर अपॉन किलोग्राम का स्क्वायर. न्यूटन क्या होता है, F इंटू एम ए, एफ इन ए, F इक्वल टू एम इंटू ए, एम यानी कि किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. तो वो यहाँ पे पुट कर दो, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. ये किलोग्राम का स्क्वायर यहाँ पे है ही सही और ऊपर मीटर स्क्वायर ऑलरेडी है ही सही. तो फाइनली क्या आ गया, किलोग्राम सॉरी किलोग्राम कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, ये किलोग्राम कैंसिल हो जाएगा. सो हमारे को क्या मिलेगा, किलोग्राम तो नीचे रह गया, तो बेसिकली किलोग्राम की पावर माइनस वन और मीटर का क्यूब और सेकेंड की पावर माइनस का टू. तो इससे हमें किसका डायमेंशन मिल गया, कैपिटल जी का. कैपिटल जी का क्या हुआ डायमेंशन, एम माइनस वन एल थ्री टी माइनस टू. गेटिंग, देखो ध्यान से क्या किया, सिंपल बस मैंने यूनिट्स डाली हैं, न्यूटन की डाली, किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर, नीचे किलोग्राम स्क्वायर था ऊपर मीटर स्क्वायर था, किलोग्राम किलोग्राम कट गया, एक किलोग्राम बचा. वन किलोग्राम मीन्स किलोग्राम रेज टू द पावर माइनस वन, मीटर मीटर स्क्वायर मीटर क्यूब एंड सेकेंड रेज टू द पावर माइनस टू. सो वी गॉट द डायमेंशन एम माइनस वन एल थ्री टी माइनस टू. याद कर लो इसको, जी का डायमेंशन एम माइनस वन एल थ्री टी माइनस टू. सिंपल, ठीक है, गेटिंग द लॉजिक. ओके सो अब इसको यूज कैसे करेंगे हम, ये तो मैंने आपको डायमेंशन कैसे निकलेगा इसका ये बताया, ये पता होगा तभी ये क्वेश्चन कर पाओगे. अब मैंने आपको बोला कि ये जो आपको फॉर्मूला दिया हुआ है ना, F इक्वल्स टू जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर, इसकी चेक करो ये डायमेंशनली करेक्ट है कि नहीं है. ठीक है, LHS का डायमेंशन, LHS में हमने निकाला फोर्स का डायमेंशन, फोर्स का डायमेंशन हमें मालूम है क्या होता है, किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर इसकी यूनिट होती है. ठीक है, तो इससे हमारे पास आ गया एम वन एल वन टी माइनस टू, ये हुआ फोर्स का डायमेंशन. अब RHS का डायमेंशन निकालते हैं. RHS का डायमेंशन निकालोगे तो पहले G का डायमेंशन लिखना पड़ेगा, विच वुड बी M माइनस वन एल थ्री टी माइनस टू. ये आ गया इंटू एम वन एम टू, यानी कि किलोग्राम और किलोग्राम, एम वन एम वन. ठीक है, ये आ जाएगा अपॉन में R स्क्वायर, यानी कि L टू. ये आ जाएगा, ये डायमेंशन आ गया. अब इसको कैलकुलेट कर लो, L टू है तो ये इससे कट जाएगा, एंड यहाँ पे M2 है तो ये माइनस का वन और ये प्लस का वन गया. बचेगा क्या, ध्यान से देखो, M1 ये वाला, यहाँ पे एक L बचा तो L1 और यहाँ पे T बचा तो T माइनस का टू. गेटिंग द लॉजिक, तो देखो M1 L1 T माइनस टू LHS का डायमेंशन और RHS का कितना आया, M1 L1 T माइनस टू. ठीक है, दोनों बराबर है, इसका मतलब दिस इक्वेशन इज डायमेंशनली करेक्ट. ओके तो कंसिस्टेंट है ये इक्वेशन डायमेंशनली. ओके तो ये हुआ पहला यूज. दूसरा यूज जो इसका आता है डायमेंशनल एनालिसिस का, वो आता है टू डिराइव अ फॉर्मूला, डिराइव अ फॉर्मूला, डेरिवेशन ऑफ फॉर्मूला. फॉर्मूला डिराइव करने के लिए भी हम डायमेंशनल एनालिसिस यूज करते हैं. ओके सो The last part is derivation of formula. So how do we derive a formula? For this, like if I give you an entity like force, let's say मैंने आपको बोला
कि इट डिपेंड्स ऑन मास एंड एक्सेलरेशन. मैंने ये चीज दे दी आपको. एंड वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द एक्चुअल रिलेशन. वी डोंट नो व्हाट इज द एक्चुअल रिलेशन. आई हैव ओनली गिवन यू दैट फोर्स डिपेंड्स ऑन मास एंड एक्सेलरेशन. और मैंने बोला कि वी नीड टू डिराइव अ फॉर्मूला. सो व्हाट वी आर गोइंग टू राइट इज एफ इक्वल्स टू लेट्स से के कॉन्स्टेंट. बेसिकली यहाँ पे आपको दिया हुआ होगा क्वेश्चन में कि एफ इज प्रोपोर्शनल टू मास एंड एफ इज प्रोपोर्शनल टू एक्सेलरेशन. तो आपको बोला है कि जब प्रोपोर्शनैलिटी रिलेशन आता है तो बेसिकली एफ इज प्रोपोर्शनल टू एम ए आना चाहिए. ओके सो इस प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटाने के लिए हम इक्वालिटी का साइन लगाते हैं और एक कॉन्स्टेंट आता है के एम ए. ठीक है, तो यहाँ पे इसका डायमेंशन एंड इसका डायमेंशन एल एच एस और आर एच एस का डायमेंशन शुड बी सेम. सो फोर्स का डायमेंशन वी नो दैट एम वन एल वन टी माइनस टू ये होता है. यहाँ पे के कांस्टेंट है, इसका कोई डायमेंशन नहीं होता है. बट हमें यहाँ नहीं पता कि ये किसकी पावर क्या होगी. तो इसको एक्स ले लेते हैं, इसको वाई ले लेते हैं. वी डोंट नो एफ इक्वल टू एम ए. तो हमें फॉर्मूला पता है क्या होता है, बट अभी तो हमें डिराइव करने को बोला है. तो हम मान लेते हैं एक्स वाई पावर होगी कुछ. ठीक है, यहाँ पे एम है, एम मतलब मास, मास की पावर एक्स. और यहाँ पे है एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन इज एल टी माइनस टू, दैट इज मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. इसका डायमेंशन एक्स की, इसकी पावर वाई. तो बेसिकली यहाँ रिजल्टेंट डायमेंशन क्या आएगा, एम की पावर एक्स, एल की पावर वाई और टी की पावर माइनस टू वाई. ओके सो यहाँ पे एम वन एल वन टी माइनस टू. सो वी जस्ट नीड टू कंपेयर द वैल्यूज. यहाँ पे देखो एक्स शुड बी इक्वल टू वन, एल दैट इज वाई, यहाँ पे वाई शुड बी इक्वल टू वन. और थर्ड वाली इक्वेशन को अगर इक्वेट करें तो यहाँ भी हमें मिलेगा माइनस टू वाई इक्वल्स टू माइनस टू, विच मीन्स वाई इक्वल्स टू वन. तो y की वैल्यू 1 और x की वैल्यू भी 1. ये जब इसमें सब्स्टिट्यूट करेंगे तो हमारे पास फॉर्मूला आएगा f इक्वल्स टू k इंटू m इंटू a. एंड बाय एक्सपेरिमेंट्स हमें पता है यहाँ पे इस कांस्टेंट की वैल्यू इक्वल टू 1 हो जाती है. तो हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा f इक्वल्स टू m a. गेटिंग द लॉजिक. सो दिस इज द फॉर्मूला. अब यहाँ पे जो लिमिटेशन की मैं बात कर रहा था वो यही है, हम एक्चुअली डायमेंशनल एनालिसिस यूज करके हम इस कांस्टेंट की वैल्यू नहीं निकाल सकते. ओके सो दैट इज द लॉजिक ओवर. ये हम नहीं निकाल सकते यूजिंग डायमेंशनल एनालिसिस. बट ये जो दो यूजेज हैं ये आपको समझ में आना चाहिए, एक डेरिवेशन ऑफ फॉर्मूले और एक हमने पीछे देखा चेकिंग द कंसिस्टेंसी ऑफ एनी इक्वेशन. ओके ग्रेट, सो लेट्स मूव ऑन टू सिग्निफिकेंट फिगर्स. सिग्निफिकेंट फिगर्स का मतलब ये है कि लाइक जब मैथमेटिकल कैलकुलेशन होती है तो क्या होता है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, कुछ फिगर्स होते हैं नंबर्स में बेसिकली विच आर नॉट सिग्निफिकेंट एक्चुअली. तो आप उसको डिसाइड कैसे किया जाए. जैसे अगर मैं लिख रहा हूँ लेट्स से 2000000, ऐसे लिखूंगा, या फिर मैं लिखूँ 002000000, तो इसका क्या मतलब है, इसमें क्या है. ये अगर जीरोज में ना भी लिखूँ तो इट डू नॉट मैटर्स एक्चुअली. ये जीरोज अगर मैं लिखूं नहीं लिखूं इट डू नॉट मैटर्स. तो इसमें सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हैं, और क्या इतने सारे जीरोज ऐसे लिखूं, या फिर इसको 2×10⁻⁷ लिखूं. तो देर आर सर्टेन रूल्स टू फाइंड आउट हाउ मेनी सिग्निफिकेंट फिगर्स आर देयर. आई विल ट्राई टू मेक इट सिंपल फॉर यू एंड यू विल ट्राई देम ऑन डिफरेंट सॉर्ट ऑफ एग्जाम्पल्स. जैसे सिग्निफिकेंट फिगर में सबसे पहला रूल जो हमें याद रखना होता है, ऑल नॉन जीरो नंबर्स आर सिग्निफिकेंट. All non-zero numbers are significant. जितने भी non-zero numbers हैं वो सारे significant होते हैं. ठीक है, next point is zeros. Decimal के बारे में बात करें, decimal numbers में क्या होता है. Decimal numbers में what you need to focus on is that zeros, जब भी zeros decimal का आते ही zeros के बारे में बात होती है. So understand, इसी रूल को बाइफरकेट करने के लिए इस रूल में कुछ इनबिल्ट रूल्स आए हैं. क्या रूल्स आए हैं, लास्ट में जब भी जीरो होगा, लास्ट जीरो इज ऑलवेज सिग्निफिकेंट. लास्ट जीरो हमेशा सिग्निफिकेंट होता है. ठीक है, ये चीज हमेशा ध्यान रखना है हमें, लास्ट जीरो इज ऑलवेज सिग्निफिकेंट. ठीक है, और ट्रेलिंग जीरो भी बोलते हैं इसको कई बार. लास्ट जीरो मतलब किसी भी नंबर में एंड में अगर जीरो आ रहा है तो दैट इज सिग्निफिकेंट. और ये हुआ इसका पहला क्राइटेरिया. दूसरा क्राइटेरिया, ऑल नंबर्स बिटवीन टू सिग्निफिकेंट फिगर्स,
two significant figures are significant. ये हमें ध्यान रखना है, दो सिग्निफिकेंट फिगर्स के बीच में जितने भी फिगर्स हैं, जितने भी नंबर्स हैं, वो सिग्निफिकेंट होंगे हमेशा, लास्ट के जीरोस हमेशा सिग्निफिकेंट होंगे. तो डेसिमल के केस में जो कंडीशन आती है वो ये आती है, अगर आपको कभी भी ऐसा नंबर मिले 0.0050, तो इन दिस केस ये जो स्टार्टिंग के जीरोज हैं दीज आर नॉट सिग्निफिकेंट, बट ये जो एंडिंग जीरो है ये सिग्निफिकेंट है, फाइव नॉन जीरो है ये सिग्निफिकेंट है, तो इसमें दो सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं. ओके, गेटिंग द लॉजिक. बट अगर मैं इसी को ऐसे लिख दूं 10.0050, तो यहां पे दिस इज अ सिग्निफिकेंट फिगर, दिस एंडिंग जीरो इज अ सिग्निफिकेंट, सो 1, 2, 3, 4, 5, 6, दिस वुड हैव 6 सिग्निफिकेंट फिगर्स. व्हाई? दिस इज सिग्निफिकेंट, दिस इज सिग्निफिकेंट, सो इन ये सारे जीरो जो है ये दो सिग्निफिकेंट के बीच में आ रहे हैं, दैट्स व्हाई ये सारे के सारे सिग्निफिकेंट हो गए. गेटिंग द लॉजिक. ओके, एक और एग्जाम्पल, लेट्स से 1, 2, 3, 4, 0, अगर ऐसा नंबर लिखा हुआ है देन ये सिग्निफिकेंट होगा कि नहीं होगा, एंडिंग जीरो है, एंडिंग जीरो के केस में इट वुड बी सिग्निफिकेंट. ठीक है, ओके, सो जस्ट रिमेंबर कि इस तरह से हम इसको डील करते हैं. दूसरी चीज, इट इज लाइक अगर कोई नंबर है, जैसे अगला जो रूल आता है इट इज रिलेटेड टू 10 raised to the power, जब भी जाते हैं हम, तो इन दैट केस कभी भी ऐसा नंबर लिखा हो 10 into 10 raised to the power 6, अगर कभी भी ऐसी कोई चीज लिखी हुई है, तो ये 10 raised to the power में जितने भी मल्टीप्लीकेशन में आते हैं दीज आर नॉट सिग्निफिकेंट. ठीक है, तो इस तरह के कुछ रूल्स हैं इसके, यही सारे हैं, जैसे ऑल नॉन जीरो आर सिग्निफिकेंट, लास्ट जीरो इज ऑलवेज सिग्निफिकेंट, एंड टू सिग्निफिकेंट फिगर्स, ऑल नंबर्स बिटवीन टू सिग्निफिकेंट फिगर्स आर सिग्निफिकेंट. देन नेक्स्ट वी हैव, अगर हमारे पास कोई यूनिट है, जैसे अगर मैंने लिखा है 2 kilograms, ठीक है, 2 kilograms इक्वल टू कितना हो जाता है 2000 grams, अगर ऐसा हो जाता है तो पॉइंट इज इसमें भी लाइक अगर इसका डायमेंशन, इसमें सिग्निफिकेंट फिगर एक है, तो इसमें भी सिग्निफिकेंट फिगर एक ही है. गेटिंग द लॉजिक, वी के नॉट कीप इट लाइक इसमें हम सिग्निफिकेंट फिगर, ये यूनिट के चेंज होने से नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर में कभी चेंज नहीं आता. ओके, सो वी वुड फोकस ऑन द यूनिट्स. ओके, ग्रेट, नेक्स्ट, दिस दीज आर द रूल्स ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स. नाउ वॉट यू कैन डू इज यू कैन जस्ट गो थ्रू सर्टेन एग्जाम्पल्स एंड अकॉर्डिंगली वी कैन डिस्कस द क्वेश्चन. ओके, ग्रेट, सो द नेक्स्ट टॉपिक इज राउंडिंग ऑफ. अगर हमारे पास कोई भी डेसिमल नंबर्स हैं एंड वी नीड टू राउंड इट ऑफ टू सम पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ डेसिमल प्लेसेस, पर्टिकुलर नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस, तो उसमें किन किन रूल्स का हमें ध्यान रखना होता है. सो राउंडिंग ऑफ में इट इज लाइक अगर हमारे पास कोई नंबर है, लेट से 5.47, सो अगर हमें इसे 1 decimal place तक ही राउंड ऑफ करना है, सो वी वुड चेक कि ये नंबर क्या है, ये 5 से बड़ा होता है, सो व्हाट वी राइट इज 5.5, अगर ये 5 से छोटा है तो इसको हम चेंज ही नहीं करेंगे. मींस अगर ये ऐसा आ गया 5.43, तो इसको हम 5.4 ही लिख देते हैं. ओके, इस तरह से राउंड ऑफ होता है. नाउ पॉइंट इज, अगर ये 5 हो गया, लेट से मेरे पास है 3, 5, यहाँ पे 5 है, अब मुझे इसको राउंड ऑफ करना है, सो हाउ वुड बी चेंज. सो इन दिस केस व्हाट यू नीड टू फोकस अपॉन इज कि 5 के पीछे क्या नंबर है. ओके, गेटिंग, अगर 5 के पीछे क्या नंबर है उस पे डिपेंड करता है. सी, अगर 5 के पीछे लेट से वी हैव 3, ओके, इफ वी सिंपली, इफ अभी हम एक रूल ये देखते हैं कि अगर 2.35 लिखा हुआ है, ठीक है, इफ इन दिस केस अगर आपके पास 2.35 है तो हाउ वुड यू चेक. तो इसमें ऐसा होगा कि 5 के जस्ट पीछे वाला नंबर अगर नॉन जीरो है तो क्या होगा, और अगर जीरो है तो क्या होगा. ठीक है, इट डिपेंड्स कि 5 के पीछे वाला क्या नंबर है, उस हिसाब से ये राउंड ऑफ होगा. जस्ट रिमेंबर, पहली चीज जो हम देख रहे हैं इट इज 5 के पीछे नॉन जीरो नंबर, मतलब अगर ये लिखा है 2.352, सिंपल, तो दिस वुड बी राउंडेड ऑफ टू 2.4. ओके, इफ दिस इज एनी नंबर, लेट से 2.357, तो भी ये नंबर राउंड ऑफ हो जाएगा 2.4 दोनों केसेस में. बट इसमें अब नई कंडीशन आती है, अगर 5 के पीछे जीरो है तो क्या, अगर 5 के पीछे जीरो है तो क्या, जैसे
इफ यू हैव 2.350. अब क्या करोगे? सो इन दिस केस इट डिपेंड्स कि ये वाला नंबर जो है ये इवन है या ऑड है. तो यहां पे क्या है, 3 ऑड है. अगर ऑड है तो इसको चेंज कर देंगे हम, इसको राउंड ऑफ कर देंगे 2.4. बट अगर इसकी जगह हमारे पास होता 2.450 तो ये नंबर क्या है, इवन. अगर ये नंबर इवन है तो हम इसको ऐसे कैसे छोड़ देंगे, हम चेंज नहीं करेंगे. ओके, नाउ अंडरस्टैंड हमने क्या पढ़ा. हमने ये पढ़ा, हमने राउंड ऑफ करने के लिए 5.4, यहाँ पे 5.47 है. अगर ये नंबर 5 से बड़ा है तो राउंड ऑफ कर दिया, 5 से छोटा है तो राउंड ऑफ करके इसको एक नंबर बढ़ा दिया. यहाँ पे तो यहाँ पे नहीं बढ़ाया, 5 से छोटा है तो नहीं बढ़ाया, 5 से बड़ा है तो चेंज कर दिया. ओके, अब ये आता है कंडीशन कि अगर यही नंबर 5 है तो इन दिस केस वी नीड टू फोकस अपॉन 5 के पीछे क्या नंबर है. ये अगर नॉन जीरो है तो इसको इंक्रीज कर दोगे आप 1 से. बट अगर जीरो है तो आप चेक करोगे आगे वाला नंबर, आगे वाला नंबर ऑड है या इवन है. अगर ऑड है तो चेंज कर दोगे, रेज कर दोगे बाय 1. अगर इवन है तो उसको वहीं का वहीं छोड़ दोगे. ठीक है, सो दीज आर द रूल्स ऑफ राउंडिंग ऑफ. ओके, ग्रेट. सो दीज वर द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स व्हिच यू नीड टू रिमेंबर इन दिस चैप्टर. गो थ्रू द वीडियो अगेन एंड अगेन एंड डू सम क्वेश्चंस, जिससे आपको पता लगेगा कि हाउ टू फाइंड आउट हाउ टू अप्लाई दीज कैलकुलेशंस. ओके, एंड अपार्ट फ्रॉम दैट लेट्स डिस्कस सम ऑफ द क्वेश्चंस. सो यू कैन ओपन योर टेक्स्ट बुक्स एंड यू कैन ओपन पेज नंबर 33. On this page number 33, you can see there are 3 examples which would clarify the understanding which we have already done. Let's say example 2.15. ये क्या कह रहा है? इसमें equation दी हुई है. Let us consider an equation half mv square equals to mgh, where m is the mass of the body, v is the velocity, g is the acceleration due to gravity, and h is the height. We need to check whether this equation is dimensionally correct. So LHS का dimension और RHS का dimension equate करना है. So half mv square. आप देखो. जस्ट हैव अ लुक. जैसा हमने यहाँ पे किया था, LHS का डायमेंशन और RHS का डायमेंशन बराबर करना है, वही किया हुआ है. जस्ट गो थ्रू इट प्रॉपरली. कोई डाउट हो तो डाउट क्लास में यू कैन आस्क. ओके, नेक्स्ट वी हैव 2.16, एग्जाम्पल 2.16. इट सेज दैट द SI यूनिट ऑफ एनर्जी इज जूल्स, दैट इज किलोग्राम मीटर स्क्वायर पर सेकेंड स्क्वायर. ये किलोग्राम मीटर स्क्वायर पर सेकेंड स्क्वायर कैसे आया, ये क्लैरिटी होनी चाहिए. काइनेटिक एनर्जी या किसी भी एनर्जी का जब आप फॉर्मूले का डेरिवेशन करोगे तो यहाँ आता है हाफ एम वी स्क्वायर, इसकी यूनिट किलोग्राम, यहाँ पे मीटर पर सेकंड का होल स्क्वायर. तो ये आ गया किलोग्राम मीटर स्क्वायर सेकंड की पावर -2, ऐसे आया. तो m1l2t-2 ये है इसका डायमेंशन. ओके, सो ये कह रहा है एंड दैट ऑफ स्पीड v इज मीटर पर सेकंड एंड ऑफ एक्सेलरेशन इज मीटर पर सेकंड स्क्वायर. इट सेज विच ऑफ द फॉर्मूले फॉर काइनेटिक एनर्जी गिवन बिलो कैन यू रूल आउट ऑन द बेसिस ऑफ डायमेंशनल आर्ग्यूमेंट्स, दैट इज m stands for the mass of the body. Okay, so dimensionally कौन सा करेक्ट नहीं है आपको ये बताना है. तो LHS का डायमेंशन RHS का डायमेंशन आपको चेक करना है, बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है. ओके, गो थ्रू इट. अगर डाउट आएगा we'll discuss it. Okay, then we have this is a good question. Consider, इसमें आपको डिराइव करना है formula. It says consider a simple pendulum having a bob attached to the string that oscillates under the action of force of gravity. Suppose that the period of oscillation of the simple pendulum depends on its length, mass of the bob and acceleration due to gravity. So it says derive the expression for its time period using the method of dimensions. Simple, जो हमने अभी calculation की थी, it is based on the same. ये क्या कह रहा है कि time period किस किस पे dependent है? It says it depends on length L and it depends on the mass of the bob and acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity को हम g लिख सकते हैं. Okay. Now it says derive an expression. Simple, आप बुक में देखो, मैं यहाँ बताता हूँ क्या करना है. अब ये proportional है तो कुछ ऐसा होगा, t equals to k constant होगा कुछ, and l की power a, m की power b और g की power c ले लेते हैं. ओके, नाउ कैलकुलेशन में क्या करना है, इधर का डायमेंशन वुड बी m0, l0, t1, ओके, एंड k का कोई डायमेंशन नहीं होता. l का डायमेंशन a है, l की power a, m is mass की power b, एंड जी इज एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, यानी कि एल टी माइनस टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर की पावर सी. तो इसका ओवरऑल डायमेंशन निकाला जाए तो इट वुड कम आउट टू बी एम की पावर बी, एल की पावर में ए यहां से प्लस सी आएगा, एंड टी की पावर माइनस का 2c. एंड इसको हमें इक्वेट करना है इसके एम जीरो एल जीरो टी वन. ओके, एक बार चेक कर लेते हैं. एम की पावर बी और कहीं मास नहीं था, एल की पावर ए
प्लस सी और ए टी की पावर माइनस का 2c, और इनको जब इक्वेट करेंगे तो b कितना आ रहा है, b इक्वल टू आ जाएगा 0, a प्लस सी भी आ जाएगा आपका 0 एंड माइनस का 2c आएगा 1। इससे हमारे पास c की वैल्यू आ जाएगी, इट वुड बी माइनस 1/2 एंड यहाँ पे आएगा a इक्वल टू माइनस का c, c की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो a की वैल्यू 1/2 एंड b की वैल्यू तो हमारे पास 0 आ ही गई है। ओके सो ये वैल्यूज है हमारे पास एंड वी नीड टू सब्स्टिट्यूट देम ओवर हियर। तो इसमें हमारे पास क्या आएगा, एल टी इक्वल्स टू के इंटू एल की पावर ए, एल की पावर ए मतलब एल की पावर 1/2 और जी की पावर सी, सी यानी कि -1/2, तो जी की पावर -1/2 विच कैन ऑल्सो बी रिटन एज के अंडर रूट एल बाय जी टी। ठीक है, तो ये फॉर्मूला है। अगेन k की वैल्यू हम डायमेंशनल एनालिसिस से नहीं निकाल सकते। ओके सो हमें पता है बाय एक्सपेरिमेंट्स कि इसकी वैल्यू 2 पाई होती है, ये फॉर्मूला ये होता है 2 पाई अंडर रूट एल बाय जी। सो दिस इज हाउ यू नीड टू डिराइव द फॉर्मूला। देखो बुक में भी बिल्कुल यही कर रखा है, जस्ट गो थ्रू इट एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स देन वी कैन डिस्कस इन द डाउट क्लास। ओके इसी तरह से यू कैन गो थ्रू द क्वेश्चंस, ये पेज नंबर 34 के बाद पेज नंबर 35 पे काफी सारे क्वेश्चंस हैं इससे रिलेटेड, यू कैन जस्ट गो थ्रू देम विच विल गिव यू अ क्लियर क्लैरिटी हाउ टू चेक इट। ओके इस पे जैसे पेज नंबर 36 खोले आप, पेज नंबर 36 पे क्वेश्चन नंबर 2.14 ये देखो, इसमें व्हाट यू नीड टू चेक इज y, a और t का डायमेंशन आपको दे रखा है, यू जस्ट नीड टू चेक वेदर दे आर डायमेंशनली करेक्ट और नॉट। उसके ऊपर 2.13 है क्वेश्चन नंबर, इसमें क्या करना है, इसमें भी यू नीड टू फाइंड आउट द वैल्यू द परसेंटेज एरर इन द एंटिटीज। सो परसेंटेज एरर मीन्स व्हाट, परसेंटेज एरर वही फ्रैक्शनल एरर की तरह करना है, ए क्यूब बी स्क्वायर। आई विल जस्ट टेल यू हाउ टू फाइंड आउट क्विकली सो दैट आपको क्लैरिटी रहे हाउ यू नीड टू डू इट। सी इसमें आपको रिलेशन जो दिया हुआ है वो इक्वल्स टू ए क्यूब बी स्क्वायर अपॉन अंडर रूट सी एंड डी। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ए क्यूब बी स्क्वायर सी रेज टू द पावर 1/2 एंड डी रेज टू द पावर 1, ओ सॉरी इट इज -1/2। ओके एंड दीज आर द परसेंटेज एरर्स गिवन इन इंडिविजुअल एंटिटीज एंड वी नीड टू फाइंड आउट द परसेंटेज एरर इन पी। सो व्हाट वी नीड टू फाइंड आउट इज डेल पी अपॉन पी। हमें मालूम है कि डेल पी अपॉन पी ऐसे रिलेशन में क्या होता है, इट कम्स आउट टू बी प्लस माइनस, दिस इज ए रेज टू द पावर 3, सो 3 डेल ए अपॉन ए हो जाएगा, प्लस दिस इज रेज टू द पावर 2, तो 2 इंटू डेल बी अपॉन बी हो जाएगा, दिस इज -1/2 इंटू डेल सी अपॉन सी हो जाएगा एंड डी इज इंडिविजुअल, सो ये डेल डी अपॉन डी हो जाएगा। नाउ यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है ध्यान रखने वाली वो यही होती है कि अगर इसकी पावर यहाँ पे इट कम्स आउट टू बी नेगेटिव, सो व्हाट वी नीड टू फोकस अपॉन इज कि तो भी यहाँ पे ये ऐड ही होगा, इट वुड बी लाइक व्हेन वी कैलकुलेट इट, सो यहाँ पे एरर्स आएंगी इसकी सारी। ओके सो डेल पी अपॉन पी वी जस्ट नीड टू मल्टीप्लाई बाय 100 विद एवरी एरर, यहाँ पे 100 इधर मल्टीप्लाई कराया, इन सब में भी 100 मल्टीप्लाई करा देंगे, सो वील गेट इज 3 डेल ए अपॉन ए इंटू 100% इसकी परसेंटेज एरर प्लस 2 डेल बी अपॉन बी इंटू 100% इसकी परसेंटेज एरर एंड व्हेन वी विल सॉल्व इट आउट सो वील गेट इट वुड बी लाइक। ओके सो हेयर इसके बाद बाकी वैल्यूज भी हम पुट कर लेते हैं पहले, सो इट वुड बी -1/2 डेल सी बाय सी इंटू 100% प्लस डी, सो इट वुड बी डेल डी बाय डी इंटू 100%। ओके सो दिस वुड बी, सो दिस इज आवर फॉर्मूला। बट मैंने जब एरर परसेंटेज एरर कर रहे थे तो आपको बताया था कि पावर्स मल्टीप्लाई होती हैं। ओके सो पॉइंट इज ये मैं आपको दोबारा इसीलिए बता रहा हूँ, जस्ट रिमेंबर कि यहाँ पे भले से इसकी पावर नेगेटिव है बट ये चीज एरर कैलकुलेशन में अफेक्ट नहीं पुट करती है। ओके सो यहाँ पे प्लस ही आएगा एरर में, ये चीज ध्यान रखना। मैंने ये फॉर्मूला लिखते टाइम इसलिए नहीं बोली, मैंने कहा पहले आपको ये चीज समझ में आ जाए, सो बस आपको यहाँ पे वैल्यूज पुट करनी है एंड एरर्स वुड ऑलवेज बी एडेड।
इस केस में पावर के नेगेटिव होने से भी फर्क नहीं पड़ेगा. ओके, सो बस पुट इन द वैल्यूज ओवर हियर. यहाँ पे जब हम वैल्यूज पुट करेंगे, मैं ऊपर का रब कर देता हूँ. सो हम बस डायरेक्टली वैल्यूज पुट करते हैं. सो व्हाट वी आर गोइंग टू गेट इज 3 प्लस माइनस 3 इंटू 1 प्लस बी 2 इंटू 3 प्लस सी यानी कि 1/2 × 4 प्लस 2. सो परसेंटेज, तो ये कितना आ जाएगा, प्लस माइनस 3 प्लस 6 प्लस 2 प्लस 2. सो इट वुड बी 6 and 3 9 11 and 13. सो प्लस माइनस 13%. दिस इज योर एरर. ओके, दिस इज हाउ यू कैलकुलेट द एरर, परसेंटेज एरर. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट चैप्टर नंबर 1 and 2 एंड वी हैव ऑल्सो गॉन थ्रू द क्वेश्चंस. So just go through the questions, go through the videos again and again, go through the revision videos and do the questions, and if any doubts, then we'll discuss in the doubt class. Okay? Thank you.